نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم درود پاک پڑھ لیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله سارے حضرات درود شریف پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله حمد و صلاۃ کے بعد انتہائی عزت و تکریم کے لائق اسٹیج پہ جلب و فراز ہمارے اکابر اور بزرگ علماء کرام انتہائی محبت کے ساتھ دور و نزدیک سے آنے والے دوستوں بزرگوں اور بھائیوں یہ اسٹیج پر جو بزرگ تشریف فرما ہے میں چونکہ بچپن سے ان کو دیکھتا آیا اور ان کی باتیں ان کے کام کو ہم ملاحظہ کرتے رہے ہم نے کچھ ترتیب اس طرح کی بنائی ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ مغرب سے عشاء کا کوئی جلسہ ہو تو اسی میں جایا جائے وہ ذرا خود بھی جلدی چھٹی ہو جاتی ہے قوم بھی جلدی چلی جاتی ہے لیکن حضرت علامہ امجد علی صاحب چشتی ہیں حضرت مولانا خدا بخش صاحب ہیں یہاں مولانا شفیق صاحب ہیں یہ صاحبزادہ امداد حسین صاحب ہیں میرے استاد گرامی حضرت قبلہ مفتی نعیم اختر صاحب یہاں جلوہ فرما رہتے ماشاءاللہ حضرت بھی قبلہ تشریف لے آئے تو ان حضرات کا حکم ہوا تو میں یہاں حاضر آ گیا اب چونکہ قبلہ مفتی صاحب تشریف لے آئے ہیں تو ویسے بھی میری خواہش تھی کہ تھوڑی باتیں ہی آپ سے عرض کی جائیں تو میں چند ایک گزارشات صرف اپنے وقت کے اندر رہتے ہوئے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا میرے بھائیو دنیا کے اندر کوئی بھی شخص جب کوئی بات کرتا ہے جب کوئی کلام کرتا ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ صرف اس کی تقریر سن کے متاثر ہو جائیں لوگ اس سے ملنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں اس کے کردار کو دیکھنا چاہتے ہیں اور کردار ایک ایسی چیز ہے جس کو جب تک انسان سنوارتا نہیں خود بھی مطمئن نہیں ہوتا جو آدمی کہتا کچھ ہے اور کرتا کچھ اور ہے وہ شخص شدید آزمائش کا شکار ہوتا ہے اسے خود لگتا ہے کہ میں دو کشتیوں کا مسافر ہوں آج ہم نبی رحمت سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میلاد پاک کی اس عظیم کانفرنس میں حاضر ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کے اندر نبی پاک کے خلق کو عظیم فرمایا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ محبوب آپ عظیم اخلاق پر ہیں ہمارے ہاں میری طرح کے سادہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اخلاق صرف میٹھا بولنے کا نام ہے میٹھا بولنا بھی اخلاق کا حصہ ہے پر کئی دفعہ میٹھا تو لوگ مطلب کے لیے بھی بولتے ہیں آپ چڑھ جائیں کسی بڑی دکان کی سیڑھیاں کپڑا خریدنے کے لیے یا کسی بھی چیز کو خریدنے کے لیے تو وہ کبھی بھی آپ سے تلخ نہیں بولے گا اس کا سیل مین آپ اسے کہتے ہیں یار تیرے پاس وہ ہے ہی نہیں جو میں لینے آیا ہوں تو پھر بھی وہ کہتے ہیں میں نے پیچھے بھی رکھا ہوا ہے لے کے آتا ہوں پھر بھی آپ نے کہہ دیا تیرے پاس نہیں ہے میں نے کہا ہے نا تو وہ کہتا ہے جناب آپ اگلے ہفتے آئیے گا مال اور بھی آنا ہے لیکن وہ ناراض کرتا ہاں جب سیڑھیاں بندہ واپس اتر جاتا ہے تو پھر کہتا ہے لینا انہیں ایک جوڑا بھی نہیں ہوتا اب یہ اخلاق نہیں ہے یہ اس کی پریکٹس ہے یہ اس کی ٹریننگ کا حصہ ہے یہ اس کو مال بیچنے کے لیے وقتی طور پر یہ روپ دھارنے کو کہا گیا ہے اخلاق فقط میٹھا بولنے کا نام نہیں بلکہ اخلاق تو سچ بولنے کا نام ہے دیانتداری کا نام ہے بخیلی کنجوسی سے بچنے کا نام ہے تسنو بناوٹ ریاکاری دکھلاوا عجب ان بیماریوں سے نکل آنے کا نام اخلاق ہے عزیز دوستو بزدلی سے کاہلی سے سستی سے نکل آنا کبھی کسی بندے کی جیب کی طرف نہ دیکھنا جو اللہ نے دیا ہے اس پر پوری طور پر مطمئن ہونا یہ اعلیٰ اخلاق کی علامت ہے
हमने इस तरह का माहौल बना लिया है, इस तरह का मिजाज बना लिया है कि दो चार चीज़ें अपने हिसाब से ही हमने तय कर ली हैं और उन्हीं की मौजूदगी में हम जिंदगी गुजार रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर एक बीमारी तेज़ी से फैल रही है जिसको एंजाइटी कहते हैं, डिप्रेशन, ज़रा ज़रा सी बात पे घबराने लगना, हाथ पैर फूलने लगना। और आप हैरान होंगे कि ये उन मुल्कों में बीमारी ज़्यादा फैल रही है जो तरक्की याफ्ता ममालिक, आसूदा हाल जिंदगी है, जहां लोग माली तौर पर ज्यादा मुश्किलात का शिकार नहीं है। आप हमारे यहां देखिए, हमारे यहां भी नफ्सियात के डॉक्टर कहते हैं कि जिन घरों में ज्यादा माल है, ज्यादा आसानी है, आराम करने के ज्यादा मौके, सारा घर ही ऐसी है, वहां एंजाइटी, डिप्रेशन और ये परेशानी, ये बीमारी ज्यादा है। एक अजीब सी बुजदली तबीयतों में पैदा कर दी गई है। अगर आप नाराज ना हो तो छिपकली देखकर चीखे मारना आजकल फैशन है, हालांकि छिपकली किसी को खा नहीं जाती। जरा जरा सी बात पे हाथ पैर फूल जाना और काकरोच देखकर तड़पना और कहना हो मैं तो बड़ा बर्गर फैमिली से हूं, ये हमने अपने गिर्द एक माहौल बना लिया है। हमें हमारे नबी करीम ने जो अखलाक दिया है वो ये है कि तूने हर वक्त दलेर रहना है, फिक्री तौर पर ताकतवर रहना है, जहनी तौर पर तवाना रहना है। नौजवानों, हर वक्त मायूस बातें ना किया करो, मेरा काम नहीं चल रहा, पीर साहब आखिर मेरे हालात कब ठीक होंगे, आखिर किस वक्त जाके कहा था एक सहाबी ने, सही हदीस में मौजूद है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप भी सच्चे, कुरान भी सच्चा है, तो इतना जुल्म सितम। तो महबूब फरमाने लगे, तुमसे पहले लोगों के तो वजूद इस तरह उनके साथ रवैया रखा जाता था कि लोहे की कंघियों से उनके वजूद से गोश्त उधेड़ दिया जाता था और आरे रख के चीर दिया जाता था, लेकिन वो सी नहीं करते थे। फरमाया, अभी तो तुम्हें बड़ा आगे जाना है महबूब दले। वो हमारे यहां ना कुछ लोग कहते हैं मौलाना कैसे मिलाद मनाएं और कैसे ये महाफिल का इनेकाद करें, परेशानियां ही बड़ी हैं, दुख ही बड़े हैं। तो मैं अर्ज करता हूं, सबसे ज्यादा दुख नबी करीम ने देखे, सबसे ज्यादा आजमाइशें अंबिया पे आई और सरकार फरमाते हैं मुझ पर सबसे बढ़कर आई। पर हजरत अब्दुल्ला इब्ने हारिस तो फरमाते हैं जितना मैंने हुजूर को मुस्कुराते देखा इतना किसी को मुस्कुराते नहीं देखा। हजरत जरीर इब्ने अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं जब भी महबूब ने मेरी तरफ देखा मुस्कुरा के देखा। और फाजले बरेलवी फरमाते हैं ये तबस्सुम ये नबी पाक की आदत है, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। ये तो आदत है, घबरा जाना, परेशान हो जाना और डर जाना, कभी गरीबी में जीने का मजा आने लग जाए ना। अल्लाह करे आप मोबाइल थोड़े देखें और मेरी बात पर ज्यादा तवज्जो करें, आमीन तो कह दें। आप मेरी बात पर तवज्जो करें, मैंने कहा था बातें थोड़ी करनी है, जल्दी समेटना है, गौर करें बात पर। अजीज दोस्त, अगर कभी गरीबी में जीने का मजा आ जाए ना, हुजूर ने तो अल्लाह से फकर दुआ मांग के लिया है। करीम फरमाते हैं अल्लाह एक वक्त रोटी देना, एक वक्त फाका देना, जब तू रिस्क दे मैं तेरा शुक्र अदा करूं और जब फाका हो तो तेरी बारगाह में इल्तजा करूं। ये फकर तो इख्तियारी है, अगर कभी ये चस्का लग जाए ना जायका, तो फिर इतना परेशान होना, इतना डर जाना, इतना सहम जाना, हर वक्त किसी की बड़ी गाड़ी देखकर परेशान होना, किसी के ज्यादा अच्छे कपड़े देखकर उलझ जाना, ये कभी भी हमारे ऊपर तारी ना हो। दलेरों जैसी जिंदगी गुजारे, दलेरों जैसी बाहिम्मत लोगों जैसा वक्त गुजारे, ये रसूल पाक का तरीका है। हजरत अंस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते सन्नाटे में मदीना शरीफ के कोने से जोर जोर से चिल्लाने की आवाज आई, लोग सारे इकट्ठे हो गए, तीरे तीर तलवारें नेजे जमा कर रहे, उस तरफ जाते हैं जहां से आवाज आ रही है। फरमाते हम अभी जाने की तैयारी कर रहे थे और हुजूर वहां से वापस आ रहे थे और फरमा रहे थे ना डरो ना डरो ना डरो, मैं देख आया हूं कुछ भी नहीं है। थोड़ा सा ना बाहिम्मत उठ बांध कमर, क्यों डरता है फिर देख खुदा क्या करता है। हालात के सहमे हुए लोगों को बता दो हालात बदल जाते हैं, एक जैसे नहीं रहते। थोड़ा सा अपनी तबीयत में हौसला पैदा कर, बिलखसूस नौजवानों से कहता हूं इतना ज्यादा ना उलझो यार, इतना ज्यादा परेशान ना हुआ करो। हर वक्त की
मायूसी ये इंसान के सारी सलाहियतों को कमजोर कर देती, बंदा बासलाहियत होने के बावजूद पीछे रह जाता। तो ये आला इखलाक अपनी तबीयत में पैदा करें कि हमें बहरहाल किसी सूरत भी बुजदिल। और दूसरा, हुजूर ने ना हमें एक आला इखलाक ये सिखाया है कि जीना खुददारी के साथ है। मैं आपसे एक बात करूं ठंडे दिल से, ज्यादा तवज्जो से समझना, इंसान पर जब मुश्किल तरीन हालात आते हैं ना तो उसकी दस्तगीरी सिर्फ अल्लाह रसूल ही फरमाते हैं। हमें बाजों का शिकवा होता है कि फलां मुश्किल वक्त में मेरे साथ नहीं चला, उसने ठीक किया नहीं चला, इसलिए कि जब आप लड़खड़ाते हैं तो फिर आपको पैरों पर खड़े होने का तरीका आता है। आप में जब खुददारी, जब सारे साथ छोड़ जाते हैं फिर मुशक्कत का जज्बा पैदा होता है। वो तेरी आंख हो या संगे मलामत की चुभन, कौन पहुंचा है मेरे दर्द की गहराई तक, दौरे शोहरत में तो यारों ने किया याद बहुत, साथ आया ना कोई कूचा रुसवाई तक। और मियां साहब कहने लगे सारी उम्र ही आटा गुद्दा है, मैं लखा कीते नहीं पेड़े, बस जदों वक्त आए मोहम्मद बख्शा ते कोई नहीं हूं बैठा नेड़े। वो होते हैं ना, हजरत अबू बकर शिबली फरमाते हैं पत्थर खाने के दिन भी आते हैं, फूल खाने के दिन भी आते हैं। फरमाते हैं जब पत्थर खाने के दिन आए तो फिर भी मजे से खाओ, और जब फूल खाने के दिन हो तो फिर भी दो इंज भी सज्जन वाह वाह तो उंज भी सज्जन वाह वाह। आप अपनी जिंदगी में कमजोर ना पड़े, खुददारी से जिए, इज्जत नफ्स वकार। मैं आपसे एक बात अर्ज करूं, जो किसी की जेब में है वो उसका है, हमारे रब ने जो हमें दिया वो हमारा है। दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब वो होता है जिसके पास करोड़ों पड़े होते हैं पर अभी हल में मजीद की तलब होती, वो लालच में हिरस में। हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला ने इमाम हसन से फरमाया था बेटा तीन लोगों से मशवरा नहीं करना। अब्बा जी किस से? फरमाया एक तो बुजदिल से कभी मशवरा ना करना, इसलिए कि जो खुद बहादुर नहीं तुम्हें बहादुरी का मशवरा कैसे देगा। बेटा मोबाइल ऊंचा करते हैं तो पिछलों को नजर नहीं आता, मेहरबानी करें आप बनाए जरूर पर नीचे रख के बनाए। एक तो बुजदिल से मशवरा नहीं करना, दूसरा फरमाया लालची बंदे से कभी मशवरा ना लेना, उसका दिल आजाद ही नहीं, हर वक्त तो पैसे गिन रहा है, वो तो बेचारा लोगों की जेबें देख रहा है, वो तुम्हें मशवरा क्या देगा। और तीसरा फरमाया बखील से मशवरा नहीं करना, इसलिए कि फरमाने लगे जिसका दिल बड़ा नहीं ना होता उसका दिमाग भी बड़ा नहीं होता। तो कभी भी आप ये छोड़ दें, ये जो हमारे नौजवान बेचारे कोशिश करते फिरते हैं ना कि वो मेरी लंदन वाली खाला मेहरबान हो जाए तो मेरा काम बन जाएगा, और वो मेरा वो फलाना दोस्त जो अमेरिका में है वो अगर मेरी दोस्ती, ये छोड़ दें आप ये बुजदिलों वाली बातें। अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में, अपनी जिंदगी में खुददारी। देखिए ना अभी चिश्ती साहब बयान फरमा रहे थे कि हुजूर से जो मांगे मिलता है, सहाबा फरमाते हैं सब कुछ सुना है लफ्ज नहीं नहीं सुना, और हुजूर एक कतरा भी दे तो कई दरियाओं से बढ़ के हुआ करता है। लेकिन एक और अंदाज भी हुजूर ने अपनी उम्मत को सिखाया, एक और रंग भी सरकार ने दिया। एक नौजवान आया था कहा यार सुल्ला कुछ दीजिए, तो फरमाया तेरे पास कुछ भी नहीं, उसने कहा एक प्याला और एक कंबल है। ये रास देखना, इन्वेस्टमेंट देखना कारोबार करने के लिए, एक कंबल और एक, इतने भरे मजमे में कोई भी इतना गरीब नहीं होगा जिसके घर में एक ही प्याला हो, ओढ़ने को एक ही कंबल हो। करीम महबूब ने फरमाया ले आना। नौजवानों खुदा रा तकरीर ना समझना, जज्बात का इजहार कर रहा हूं, इसको जज्बात समझना। कहा ले आ, वो ले आया तो महबूब ने बोली लगा दी, फरमाया कौन खरीदेगा? एक ने कहा एक दिनार, एक सहाबी ने कहा दो दिनार, हुजूर ने दो दिनार में बेच दिया। अब उससे फरमाया एक दिनार का घर खाना ले जा और एक दिनार का कुल्हाड़ा लेके आ। वो कुल्हाड़ा लाया तो सहाबा फरमाते हैं थे था बड़ा नसीबों वाला, उस कुल्हाड़े में दस्ता महबूब ने दस्ते मुबारक से लगाया। फरमाया जंगल में जाके लकड़ियां काट निकले। मौलाना बात सुनना, मैंने कहा सुनाओ। तो वो कहने लगे कि वो यहां हमारा मैरिज हाल करीब है तो कुछ खाना एक शादी का बढ़ गया था,
मजदूरों को भी खिलाया है, फलाने को भी दिया है, फलाने को फिर भी बढ़ गया है, तो दो तीन देगे हैं किसी को भेज के मंगवा लें। तबीयत नहीं है ऐसी, छोटा आदमी हूँ तो कोशिश नहीं करता बड़ी बात करने की। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आज आप हमारे मदरसे के इर्द गिर्द नजर आए, आज के बाद नजर ना आइएगा। आपने तालिब इल्मों को क्या समझाया, जो किसी ने नहीं खाया सबसे ज्यादा हो गया वो तालिब इल्म खाएंगे। मैं क्या तू रोटी चखी नहीं होनी जड़ी असा सौ वारी इन्होंने खुवा लीए। सानू तख्त हजारे की लोड़ की है, नाले की लगे शहर मबोल दे नाल, असी अपनी बाल के सेकने आ। ये अब निकल आए इस चक्कर से कि ये किसी से मांग के लेंगे। एम फिल्म में सबसे ज्यादा बच्चे मदारस के हैं, पी एच डिग्री में स्कॉलर मदारस के बच्चे हैं। अब यही चिराग जलेगा तो रोशनी होगी। आप मत समझें कि कहीं कमजोरी है, हमारा बच्चा तो शरारत भी करे तो पढ़ी लिखी करता है अल्लाह के फजल से, वो तो उसमें भी इतना सयाना होता है कि दूसरों को मात दे देता है। कमजोरी नहीं, जोफ नहीं, खुद एतमादी, बेदारी, ताजा दम तबीयत। आप इखलाक पैदा करें और ये जुर्रत पैदा करें कि अल्लाह ने जो दिया उसमें हमने मैनेज करना है, हमने किसी शख्स के हाथों की तरफ देखना नहीं। और एक तीसरी बात, और फिर मैं अपनी बात समेटने की तरफ आऊंगा। हिल्म बड़ी नेमत है, बुर्दबारी बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला ने ना नबी पाक अलैहिस्सलाम को बुर्दबारी बड़ी अता फरमाई, ये बड़ा आला इखलाक है। हम ना जल्दबाज हैं, घबरा जल्दी जाते हैं, फैसले भी जज्बाती पन में करते हैं ज्यादातर, इसलिए कई दफा दुरुस्त फैसले करने से भी आरी होते हैं। अपनी तबीयत में जरा ठहराओ, मेरी तरफ देखें जी, थोड़ा ठहराओ पैदा करें, बुर्दबारी पैदा करें। हमारे पंजाब में ना सियाने होने की उम्र ही कोई नहीं। पहले कहते हैं ये बच्चा है, फिर कहते हैं खून गर्म है, और अगर बुजुर्ग हो जाए तो फिर बिल्कुल ही मामला इल्ला माशाल्लाह और तरफ चला गया। आखिर बुर्दबार किस उम्र में होना है? आप जब कंधों पर वजन डालेंगे तो इंशाल्लाह आदत हो जाएगी उठाने की, अल्लाह तौफीक देगा। हलीमी, बुर्दबारी, ठहराओ। हमारे असाब के एक अकीदत मानदा है, वो फरमाते हैं, हजरत फरमाया करते थे कि अपने दुश्मनों की बातें गौर से सुना करो, वो तुम्हारे बारे में क्या कहते हैं, वो ढूंढ के लाते हैं तुम्हारी कमजोरी, तुम्हें इस्लाह का मौका देते हैं, गौर से सुना करो वो क्या नुक्ता बयान करते हैं। फिर देखो कि तुम मुखालिफीन के सामने तुम्हारा आईना क्या है। जब तक आपके अंदर हिल्म नहीं है ना, बुर्दबारी नहीं है। सैयुल अकीदा आइमाए किराम के अंदर जो इख्तलाफ होता था ना फरूई मामलात में, तो उनमें बुर्दबारी बड़ी थी, ठहराव बड़ा था, एक दूसरे की बात सुनने का हौसला था, तबीयतों में कुशादगी थी, कुशादा रुई थी। अब तो छोटी छोटी बातें हैं, लोग एक दूसरे के पास नहीं बैठ पाते, कई दफा कलेजा फटता है दर्द से, कुछ लोगों को अपना कहने को जी चाहता है लेकिन वो चंद एक ऐसी चीजों से पीछे हट गए हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए थी। खुदारा, हिल्म, बुर्दबारी, तबीयतों में ठहराओ। हम सूफिया के मानने वाले हैं, हमारे बुजुर्गों ने हमें कहा है कि 14 तबक दिले दे अंदर के तंबू वांगू ताने हू, दिल दरिया समुद्रों डूंगे कौन दिला दिया जाने हो। ओ मेरे अजीज, मेहरबानी फरमाए, हिल्म पैदा करें, बुर्दबारी। सही हदीस में मौजूद है, हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला ने फरमाते, मैं देख रहा था महबूब ने एक नजरानी चादर ओढ़ रखी थी, एक शख्स ने पीछे से पकड़ के खींची और हुजूर की गर्दन मुबारक पर निशान आ गया। जब महबूब ने पलट के देखा तो वह कहने लगा, फकीर हूं, कुछ मांगने आया था। जरा गौर करना थोड़ी देर, जो दरवाजा जरा जोर से बजा दे उसे मिलता है कुछ? मैं फकीर हूं, कुछ मांगने आया था। ये मेरे महबूब के खुल्क अजीम का कमाल है कि हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं, जब उसने ये कहा तो हुजूर ने मुस्कुराना शुरू कर दिया और जो उसने मांगा नबी पाक ने अता किया। खुद एक यहूदी आलिम ने खुद जानबूझ के कर्ज दिया हजरत बिलाल को, कहा इधर उधर से जो लेते हैं मुझसे ले लिया करें, और फिर जो वादा था उससे तीन दिन पहले आके मुतालबा भी किया, फिर महबूब को चौक में खड़ा करके सख्त जुमले भी कहे, वापस क्यों नहीं कर रहे पैसे, सब कुछ
प्री प्लान किया। हजरत उमर नाराज हो गए, महबूब ने फरमाया उमर यार तू जाके इसके जितना कर्जा है उतनी खजूरें दे। हजरत उमर कहते मुझे जरा गुस्सा था, मैं देता था पर थोड़ा घूरता भी था। तो वो कहने लगे उमर मुझ पे जल्दी ना कर, मेरी मजबूरी समझ, मैं आम आदमी नहीं हूं, तौरात जानने वाला हूं, मैंने तौरात के सफ़े खोल खोल के मदीने वाले की शाने पढ़ी हैं और जितनी पढ़ी है एक एक सिफ्त हुजूर में पाई जाती है। फरमाया एक कमाल मैंने ये पढ़ा था, जितनी कुछ जहालत करता जाएगा महबूब का हिल्म बढ़ता जाएगा, बुर्दबारी बढ़ती जाएगी। फरमाया मैंने जानबूझकर कर्ज दिया था, जानबूझकर वक्त से पहले मांगा, जानबूझकर सख्त जुमले कहे, पर कुर्बान जाऊं मदीने वाले महबूब के, तेरी हयाते पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे। फरमाते महबूब ने तो वो अंदाज इख्तियार किया है, वो अंदाज इख्तियार किया है कि मेरी रूह तक बात उतर गई है कि अल्लाह के सच्चे रसूल है, उमर मेरे साथ चल, माफी भी मांगूंगा और मदीने वाले का कलमा भी पढ़ूंगा। थोड़ा सा ना थोड़ी बुर्दबारी हली। मैं कैसे आपसे ये बात अर्ज करूं कि बाज वालदैन डरते हुए बच्चों से बात नहीं करते कि पता नहीं कहां से बोल देगा। इतना भी कोई कम नसीब होगा कि जिसके बच्चे उससे गुफ्तगू करते हुए, उसके वालदैन गुफ्तगू करते हुए डरे कि ये पता नहीं कहां से बोलेगा। थोड़ा अपनी तबीयतों में ठहराव लाओ, थोड़ी सी हलीमी पैदा करें, थोड़ा इत्मीनान। आप यकीन करें यहां उलमा बैठे हैं, पूछ लीजिएगा, अगर रोज लोग 100 मसले पूछते हैं तो 95 मसले तलाक के, और ज्यादातर मसाइल वो हैं जिनमें कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, बस बुर्दबारी नहीं थी, ठहराव नहीं था। और कभी तो बच्चे साथ आते हैं ना मसला पूछने, तो उन बच्चों को देखते हैं तो कलेजा मुंह को आता है कि अब ये माँ बाप के होते हुए लावारसों जैसी जिंदगी गुजारेगा। लेकिन अगर बुर्दबारी होती, ठहराव होता, थोड़ी हलीमी होती तबीयत में, तो ढेर सारे घर टूटने से बचते। हम बहसों में जीतते हैं पर रिश्ते हार जाते हैं, और जितन जितन ते हर कोई खेडे, कदे हारन भी खेड फकीरा, जितन दा मुल कौडी पैंदी, हारन दा मुल हीरा। आप मेहरबानी फरमाए मेरे अजीज, तीन बातें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की हैं। एक तो मिजाज पैदा करें बहादुरी का, बुजदली से बचें, जरा जरा सी बात पे एंजाइटी, डिप्रेशन, टेंशन और दवाइयाँ और मुझे नींद नहीं आती, ये मिजाज मोमिन का नहीं होना चाहिए, अपने आप को निकालें। और दूसरी बात खुददारी, इज्जत नफ्स, ये बड़ी बेबहा दौलत है, ये ताकतवर कर देती है बंदा मोमिन को। और तीसरी गुजारिश ये की है कि अपने मिजाज में बुर्दबारी पैदा करें, हलीमी पैदा करें, ज़रा थोड़ा ठहरे तो सही। आप डॉक्टर के पास जाए और वो आपको दवाई दे और आप कहें मैंने सारी अभी खानी है पूरा पता ही गोलियों का, तो ठीक होंगे कि ज़्यादा बीमार हो जाएंगे? बेहतर यह है एक गोली सुबह खाएं, एक शाम खाएं, और फिर जिस तरह तरतीब से डॉक्टर बताए उस तरतीब से चलें। अगर ये करेंगे तो आसानी होगी, ऐसा नहीं करेंगे तो उलझ जाएंगे। अल्लाह ताला मेरी हाजिरी कबूल फरमाए। एक अपील करनी है आप हजरात से, बाजों का तो ऐसा होता है कुछ लोगों को लोग जानने ज़्यादा लगते हैं, भाई सुने जी आप मेहरबानी करें तो बात सुने अल्लाह जी, कुछ लोगों को लोग ज़्यादा जानने लगते हैं, लेकिन किसी जानने वाले से किसी और जानने वाले का भी पता पूछ लेना चाहिए। मुफ्ती साहब हमारी जमात के बड़े आदमी हैं और ये वाहद मुनाजर हैं, जो मुनाजर भी है और सूफी भी है, ये मतलब बड़ी इनफरादी बात है। और यहाँ जलवा फिराज है, अल्लाह तबारक व तआला इनको बहुत सारी बरकतें और रहमतें फरमाए, और मज़ीद अल्लाह ताला इनको, ये हमारे बड़े हैं। मैं आपसे अपील करूँगा, मेरे फ़ोन बजते हुए आप देख रहे थे, बस वो एक तरफ निकलते हैं तो फिर वादों पर वादे होते चले जाते हैं। मैं ज़रूर बैठता, बात सुनता, मुफ्ती साहब की तकरीरें तवज्जो से सुनते रहे, तवज्जो से सुनते रहे हैं, इल्म भी होता है, दर्द भी होता है। मैं अपील करूँगा आपसे, अच्छा नहीं लगता किसी बड़े के लिए मैं ये कहूँ, लेकिन मैं आपसे अपील करूँगा कि शख्सियात के नहीं नज़रियात के कायल होना चाहिए। बंदे तो आते जाते रहते हैं, असल मसला तो नज़रिए का है। अगर आप बैठेंगे, इनकी बात सुनेंगे, तो मेरे ख्याल में ये नहायत अच्छा रहेगा और आप फ़ायदा महसूस करेंगे इंशाल्लाह ताला।
मैं कभी किसी की तारीफ नहीं करता, ये कर रहा हूँ तो कोई वजह है तो कर रहा हूँ। तो आप मेहरबानी करें, अल्लाह ताला सब बुजुर्गों का साया दराज फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।